गाइज वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइज कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो गाइज अभी जो है हम टीवीएस का सर्विस सेंटर जा रहे हैं, क्योंकि हमारा जो ब्लैक हॉर्स में था उसका इंजन गर्म होने से कुछ साउंड आ रहा है, तो उसी को दिखाने जा रहे हैं। भैया जो है सर्विस सेंटर पहुँच चुके हैं एंड हम भी घर से निकल गए हैं, पहुँच रहे हैं सीधा सर्विस सेंटर। तो चलिए चलते हैं, काम कराते हैं, देखते हैं क्या दिक्कत है, दिखाते हैं आपको भी सब कुछ कराते हैं। तो चलिए चलते हैं बिना किसी देरी के एंड जो अपना काम कराते हैं फुल पावर। ये देख सकते हैं अभी हम रास्ता में सर्विस सेंटर जाने के लिए एंड अब पहुँचते हैं सीधा सेंटर। तो गाइस ये अभी अब सर्विस सेंटर पहुँच चुके हैं, अभी अपना बाइक अंदर लग चुका है और देखते हैं काम हो रहा है उसका। चलते हैं अंदर, सब कुछ देखते हैं। तो अपना ब्लैक हॉर्स का फुल पावर जो है काम हो रहा है, देख सकते हैं पूरा जो इंजन है खुल चुका है, फुल बॉडी एंड अब इसका काम चल रहा है। देखते हैं इसका क्या आता है, सही होता है कि नहीं हमारा प्रॉब्लम जो है। तो इसको पहले फुल पावर अपना काम होने देते हैं, उसके बाद फिर अपना चेक करते हैं सही हुआ कि नहीं। तो गाइस फाइनली जो अपना ब्लैक हॉर्स का जो इंजन साउंड प्रॉब्लम जो था वो लास्ट ठीक करा के तो हम आ गए हैं, लेकिन अब चेक करते हैं कि जो ठीक हुआ है कि नहीं। तो उसको पहले चेक करते हैं एंड फिर उसके बाद अगर नहीं हुआ तो फिर से जाना पड़ेगा। उसके लिए उसको पहले हम लोग थोड़ा सा चला के देखेंगे 20-25 किलोमीटर, तो पता चल जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा अपने ब्लैक हॉर्स के लिए एक लाइक जरूर कीजिएगा एंड मिलते हैं अपने नए किसी नए टॉपिक के साथ, कुछ नया करते हुए किसी नए टॉपिक में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।